हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू टैड मैथ्स। हम हिंदी के व्यंजन सीख रहे हैं और आज हम सीखने वाले क्ष। क्ष साउंड क्या है? क्ष। क्ष से क्ष क्षत्रिय, क्ष क्षमा, और कक्षा में भी आता है ना कक्षा,क्षा लास्ट में क और क्ष, कक्षा। और ये है त्र। त्र साउंड त और र दोनों की आ रही है। त्र, तो त्र से क्या क्या होता है? त त्र त्र त्रिशूल, त्र त्र से त्र त्रिभुज। ओके, तो अब आप इन दोनों को भी प्रैक्टिस करो, बाकी भी रिवाइज करो और नेक्स्ट वीडियो में हम इसे और आगे करने वाले हैं।